सिर दर्द में बच्चों को हो या बड़ों को हो, आमतौर पर बच्चों को जब खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा हो जाता है तो हम उनको विक्स लगाते हैं, और विक्स हम चेस्ट पे लगाते हैं। चेस्ट पे लगाने के साथ साथ आप इस एरिया पे विक्स लगाइए और उसकी अच्छे से मसाज कीजिए। पैरों के भी इसी एरिया पे लगाइए, अंगूठे से नीचे तक का, और यहाँ भी इसी एरिया पे लगाइए। बच्चे को तुरंत रिलीफ मिलेगा।